बोलो श्री रामण मैया की जय, श्री रामचंद्र भगवान की जय। तनु पल क्यों है हर सहु, मुनि बोल बैन बचन अनुकूल। भरत धन कह धान स्वर, हर्षत बरस फूल। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। त्रिवेणी के अनुकूल वचन सुनकर भरत जी शरीर से पुलकित हो गए, हृदय में हर्ष छा गया। भरत जी धन्य है कहकर देवता हर्षित होकर फूल बरसाने लगे। प्रमोदत तीरथ राज निवासे, बैसानस बटु ग्रही उदासी। कहे परस पर मिल दसु पाँचा, भरत सनेहु सेल सोचि साचा। तीर्थराज प्राग में रहने वाले वानप्रस्थ ब्रह्मचारी, गृहस्थ और उदासीन सन्यासी सब बहुत ही आनंदित हैं और 10-5 मिलकर आपस में कहते हैं कि भरत जी का प्रेम और शील पवित्र और सच्चा है। सुनत राम गुण ग्राम सुहाए, भरत द्वाज मुनि पहि आए। दान प्रणाम करत मुनि देखे, मूरंत मंच बागन लेखे। श्री रामचंद्र जी के सुंदर गुण समूह को सुनते हुए वे मुनि श्रेष्ठ भरद्वाज जी पास आए। मुनि ने भरत जी को दंडवत प्रणाम करते देखा और उन्हें अपना मूर्तिवान सौभाग्य समझा। दाए उठाए लाए उरोलीने, देन आशीष कृतारथ कीने। आसुन देन नाय सरु बैठे, चाहत सकोच ग्रह जनु बजु बैठे। उन्होंने दौड़कर भरत जी को उठाकर हृदय से लगा लिया और आशीर्वाद देकर कृतार्थ किया। मुनि ने उन्हें आसन दिया। वे सिर नवाकर इस तरह बैठे मानो भाग कर संकोच के घर में घुस जाना चाहते हों। मुनि पोछब कछु यह बड़ सोचू, बोल ऋषे लघु शील संकेचू। सुनय भरत हम सब सुधि पाए, विधत कर तब पर कछु न बसाए। उनके मन में यह बड़ा सोच है कि मुनि कुछ पूछेंगे तो मैं क्या उत्तर दूंगा। भरत जी के शील और संकोच को देखकर ऋषि बोले, भरत सुनो, हम सब खबर पा चुके हैं, विधाता के कर्तव्य पर कुछ बस नहीं चलता है। तुम ग्लानि जियो जान करहो, समझहो मात कर तूती। तात कह यही दोष नहीं, गई गिरई मति भूत। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। माता की करतूत को समझकर यह करके तुम हृदय में ग्लानि मत करो। हे तात, कैकई का कोई दोष नहीं है, उसकी बुद्धि तो सरस्वती बिगाड़ गई है थी। यहु कहत भली कहे न कोऊ, लोक वेद बधु संपत दो। तात तुम्हार विमल जसु गाए, पायहि लोकहु वेदु बड़ाई। यह कहते भी कोई भला ना कहेगा, क्योंकि लोक और वेद दोनों ही विद्वानों को मान्य हैं। किंतु हे तात, तुम्हारा निर्मल यश गाकर तो लोग और वेद दोनों बड़ाई पावेंगे। लोक वेद संपत्ति सब कहि, जहि पितु देह राज सोलहि। राउ सत्य व्रत तुम्हि बुलाई, देत राजु सुख धर्म बढ़ाई। यह लोक और वेद दोनों का मानना है और सब यही कहते हैं कि पिता जिसको राज दे वही पाता है। राजा सत्यवती थे, तुमको बुलाकर राज्य देते तो सुख मिलता, धर्म रहता और बड़ाई होती।
राम गबन बन अनरथ मूला, जो सुनि सकल वैश्व भय सूला। शोभा बेबस रानी अयानी, करि कुचाल अंतहु पसतानी। सारे अनर्थ की जड़ तो श्री रामचंद्र जी का वन गवन है, जिसे सुनकर समस्त संसार को पीड़ा हुई है। वह श्री राम का वन गवन भी भावी बस हुआ। बेसमझ रानी तो भावी बस कुचाल करके अंत में पछताती हैं। तहु तुम्हार अलप अपराधु, कहो सो अधम अयान असाधु। करते हो राज न तुम ही न दोषु, राम होय सुनत संतोषु। उसमें भी तुम्हारा कोई तनिक सा भी अपराध कहे तो वह अधम, अज्ञानी और असाधु है। यदि तुम राज्य चाह करते तो भी तुम्हें दोष ना होता, सुनकर श्री रामचंद्र जी को भी संतोष ही होता। अब कीन्हु भरत बल, तुम्हें उचित मत येहू। सकल सुमंगल मूल जग, रघुबर चरण सनेहु। लखन सिया रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। श्री राम। हे भरत, अब तो तुमने बहुत ही अच्छा किया है, यही मत तुम्हारे लिए उचित था। श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम होना ही संसार में समस्त सुंदर मंगलों का मूल है। बोलो श्री रामचंद्र भगवान की जय। श्री रावण मैया की जय। सत्य सनातन धर्म की जय। गौ माता की जय। अपने अपने माता पिता की जय। सब श्रोता बंधुओं की जय। सब संतों की जय। बोलो श्री रावण मैया।